हेलो दोस्तों, हमारे चैनल में स्वागत है। ये हायर का वॉशिंग मशीन है दोस्तों। इसको हम आए थे रिपेयर करने के लिए, इसीलिए सर्विसिंग भी कर दे रहे हैं। आप देख सकते हैं जैसे ही हमने इसका पल्स हीटर खोला और आप देख सकते हैं जो ड्रेन में पानी जाता है उसमें काफ़ी कचरा भरा हुआ है दोस्तों। और इसका स्थिति आप देख सकते हैं दोस्तों कितना गंदा है दोस्तों। चलिए अब इसको हम फटाक से इसका जो कचरा फंसा हुआ है उसको साफ़ कर लेते हैं अच्छी तरीके से। और दोस्तों इस वॉशिंग मशीन में प्रॉब्लम था कि इसका जो स्पिन मोटर है वो भी ख़राब था, तो हम उसको रिप्लेस कर दिए हैं दोस्तों। और उसके साथ में हम इसको सर्विस भी कर दे रहे हैं दोस्तों। इसी तरह जानकारी के लिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं फिर दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।